ले आओ ग्रेवी है ना। अब बना कच्ची ढाका डालना। आधा किलो ग्रेवी कट के ढाका डालो। हांडी बिरयानी हो रही है ना। ठीक है भैया लग गया। ये तुझे मारो भैया। परफेक्ट। दबा लो और पीछे कर लो हाथ एक बार। चलो भैया। चलो आराम से आराम से आराम से आराम दो आराम दो। गिर दे रहो, कोई टेंशन मत कर, एडिट हो जाए। बस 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 बहुत बहुत बस बस बहुत। चलो बस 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 छोड़ दो। नहीं अब तो आ गया भैया। आगे की तरफ ठीक है। तो करो उठा लो बस।